कौन सा ग्राफिक कार्ड बेस्ट है 1080p की गेमिंग के लिए जो 60 fps का वादा करे, अल्ट्रा सेटिंग्स भी दे और आपको 80,000 के बजट के गेमिंग पीसी में लगाने के लिए बहुत ही बढ़िया रहे। और ऐसे 80,000 के बजट के पीसी में आपको किस तरह की गेमिंग करने को मिलेगी, आइए बात करते हैं इस वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे एनवीडिया और AMD के कुछ ग्राफिक कार्ड्स के बारे में। हैंडिंग गेमर्स, मैं हूं आईजी, आप देख रहे हैं इंडियन गेमर चैनल, जहां बात करते हैं गेम्स और गेमिंग पीसीज की। तो अगर आपको इंटरेस्ट है गेम्स और गेमिंग पीसीज में तो चैनल को सब्सक्राइब करें। देखो, पहले तो मैं आपको बताऊं कि 80,000 के पीसी में क्या क्या लगा हुआ होगा। जैसे अगर आपको सीपीयू चाहिए तो वो R5 ही होंगे, वो आप कोई भी ले लो। R5 पहली जनरेशन का 1600 ले लो, या फिर 2600 ले लो, या 2600X ले लो। और अगर आप ग्राफिक कार्ड लगाते हो 1660 जैसा तो 2700 की भी जगह बनती है। लेकिन ओवरऑल अगर बात करी जाए तो 80,000 के बजट में R5 का राज चलता है। आप माइंड करो, मैंने इंटेल का कोई नाम नहीं लिया, कोई i5 नहीं कहा, R5 और थर्ड जनरेशन के भी जो R5 आने वाले हैं फिर वो भी सूटेबल होंगे। ये तीनों क्यों बता रहा हूं मैं आपको, R5 पहली जनरेशन के, सेकंड जनरेशन के, थर्ड जनरेशन के, क्योंकि अगर आप फर्स्ट जनरेशन का R5 लेते हो तो वो सस्ता भी तो बहुत पड़ेगा। अगर आप जीपीयू पूछोगे मेरे से तो मैं तो आपको साफ साफ कहूंगा GTX 1660 जो 80,000 का बजट है आपके गेमिंग पीसीज का, उसके लिए बेस्ट रहेगा 1080p के लिए 1660। लेकिन इसके नीचे कौन से ग्राफिक कार्ड आते हैं और इसके ऊपर कौन से ग्राफिक कार्ड आते हैं, जैसे अगर नीचे बात करो तो RX 580 बहुत अच्छी वैल्यू है और RX 570 तो बहुत ही अच्छी वैल्यू है, वो तो 12-12 हजार का मिल रहा है। लेकिन सीधी सी बात है फिर उसकी परफॉर्मेंस भी कितनी कम हो जाती है। RX 580 570 की परफॉर्मेंस कितनी कम होती है वो भी मैं आगे बताता हूं आपको। लेकिन इसके ऊपर कौन सा ग्राफिक कार्ड आता है, इसके ऊपर आता है GTX 1660 Ti। अब सीधी सी बात यह है कि अगर आपको ऊपर जाना है तो आप जा सकते हो, लेकिन अगर 80,000 के बजट में पूछ रहे हो R5 जैसे आप ये CPU के साथ, तो बेस्ट रहेगा 1080p के लिए 1660। क्योंकि साफ सीधी सी बात है, कई लोग अपने आप को घसीट के ला रहे होंगे 14-15 हजार के बजट से इसके बजट पे। चलिए बात कर लेते हैं गेमिंग कैसी करवाएगा। देखिए, कोई डाउट मत रखिएगा, अगर आपको 2 से 3 साल अगर आपको चलाना है, ये 1080p की गेमिंग करना चाह रहे हो आप, अल्ट्रा सेटिंग्स वगैरह वगैरह पे बहुत अच्छी टॉप की गेमिंग करना चाह रहे हो सबसे अच्छी, तो GTX 1660 इज बेस्ट, इसमें कोई डाउट नहीं है 2 से 3 सालों के लिए। दूसरा, एक मैं हमेशा बात कहता रहता हूं पावर कंजम्पशन की। पावर कंजम्पशन भी अगर आपके लिए, बिल के लिए नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ बिजली का बिल कम हो जाएगा, मैं कह रहा हूं ओवरऑल कंपोनेंट्स आपके ठंडे चलेंगे, ये आवाज कम करेगा वगैरह वगैरह। इन रीजंस की वजह से ट्यूरिंग बहुत पावर एफिशिएंट है, ये सब जानते हैं, और लेटेस्ट है ट्यूरिंग। आई मीन AMD या एनवीडिया के दोनों जो पास्कल वाले कार्ड हैं या AMD के पोलेरिस वाले कार्ड हैं, ये दोनों ही पुराने हो चुके हैं, ट्यूरिंग इज लेटेस्ट। तो अगर 2 से 3 साल का अगर आपको पक्का वाला वादा चाहिए तो उसके लिए ये 1660 बेस्ट है। देखिए, अगर आपको 1080p की गेमिंग करनी है तो उसके लिए बेस्ट कार्ड है 1660। आपको अल्ट्रा सेटिंग्स पे सारे गेम, मतलब AAA जितने भी अभी हैं और आगे भी आने वाले मेजॉरिटी में अल्ट्रा सेटिंग्स पे चलाने का मौका देगा। 1080p वो रेजोल्यूशन है जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है। अल्ट्रा सेटिंग्स में जितना ज्यादा खूबसूरत दिख सकता है गेम, सबसे ज्यादा वो दिखेगा। दूसरा, ये कार्ड भी 50 से 60 FPS का वादा करता हो एंड ऑन एवरेज। अगर आप और कार्ड्स पे जाते हो तो क्या डिफरेंस होते हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन अगर 50 से 60 FPS का अगर आपका है, एवरेज है, इस कार्ड से निकल रहा है अल्ट्रा सेटिंग पे, तो वो एक स्मूथ गेमिंग है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आइए बात कर लेते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं कि पुराने ग्राफिक कार्ड्स के अगर कहा जाता था कि 1080p की जो किंग्स हैं वो कौन से हैं, वो होते थे 1060 6GB, और AMD की तरफ से आता था RX 580, उनको किंग कहा जाता था कि टॉप की 1080p गेमिंग करनी है तो ये कार्ड्स हैं मिड रेंज वाले। लेकिन उनको रिप्लेस आके कर दिया है GTX 1660 ने, ये तो आप जानते ही हो पहले से ही। लेकिन हम बात कर रहे हैं कि 80,000 के बजट में अब कौन सा बेटर है, इसलिए अब हम कंपेयर करेंगे कि जो बाकी के कार्ड्स हैं जैसे 570 है, 580 है या 1660 Ti भी है, उनके मुकाबले में 1660 कहां परफॉर्म करता है। देखो, RX 580 के मुकाबले में ये थोड़ा सा महंगा है, लेकिन फिर इसकी परफॉर्मेंस भी ज्यादा है। लेकिन इतनी बात आप समझ लो कि 580 भयानक टक्कर देता है इसे, वो जितना कम है उतनी उसकी प्राइस भी कम है, फिर वो थोड़ा गर्म भी चलता है, लेकिन बहुत अच्छा है, वो भी भयानक टक्कर देता है 1660 को। अगर आप बिल्कुल नए कार्ड की AMD की तरफ से बात करो, जैसे RX 590 है, परफॉर्मेंस में थोड़ा सा वीक है, कुछ गेम्स में ज्यादा वीक है, कुछ गेम्स में थोड़ा वीक है, कहीं कहीं जगह पे बराबरी ही करता है। तो अगर RX 590 अगर आपको 1660 से सस्ता मिल रहा हो तो उसको प्रेफर करें, वरना जो मुश्किल ही है मिलना, इससे सस्ता आपको RX 580 मिलता है।
वरना तो RX 590 ले, वरना तो ज्यादातर नॉर्मली जो है 1660 प्रेफर करें RX 590 के मुकाबले में। बाय गॉड की कसम RX 570 की प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो इतनी प्यारी है कि बस चीखें निकलती हैं। I mean, इस समय हम बात कर रहे हैं 80,000 के बजट पे और 1080p पे टॉप की गेमिंग कौन सी कराता है, वरना प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो सबसे टॉप का है RX 570 के, चीखें निकलती हैं। सही में आप ऐसा सोचो कि जिस बजट पे वो आ रहा है वो 12 हजार रुपए का मिल रहा है RX 570, 14,000 का 1050 Ti आया करता था। और ये कार्ड वो कार्ड है RX 570 जो 18,000 के बजट पे आता है, मतलब जैसे 1063 GB हो RX 570, ये 18,000 के, और आप 12,000 के मिल रहे हैं। बहुत टॉप के कार्ड हैं और बहुत सस्ते मिल रहे हैं। 18,000 पे भी इनकी वैल्यू बनती थी और 12,000 पे तो उत्तम ही उत्तम है, चीखें निकलती हैं RX 570 की। लेकिन फिर वही वाली बात है, अगर आप ये बात कर रहे हो टॉप की गेमिंग 1080p पे, वो उन लोगों के लिए जो बहुत ही बजट वाले हैं। जैसे किसी ने 2200G का बिल्ड बनाया है, ठीक है, वो कई दिनों से गेमिंग कर रहा है, उसके लिए बहुत अच्छी वो कार्ड हो सकता है। मतलब वो 1050 Ti को कंसीडर करे, उससे अच्छा लाख गुना बेटर है कि वो RX 570 को कवर करे। 1050 Ti की जगह खत्म हो गई है, 1050 की अब भी है, RX 560 की भी अब भी जगह है, लेकिन 1050 Ti की खत्म हो गई है, वो 2200G वालों के लिए है। लेकिन बात हम कर रहे हैं इसकी 1660 की, 80,000 के बजट के में कौन सा ग्राफिक कार्ड सबसे बढ़िया रहेगा। उसके मुकाबले में RX 570 बहुत कमजोर है, 25%। बात ये नहीं है कि प्राइस टू परफॉर्मेंस, बात ये है कि उससे कहीं ज्यादा बेटर है, ताकतवर है 1660। देखो पुराने चीतों की बात कर ले, क्योंकि उनका भी जो प्राइस नीचे जा रहा है। 1066 GB है, वो फेवरेट कार्ड है मेरा, जमाने से टिका हुआ है, 1080p की अल्ट्रा सेटिंग्स की गेमिंग कराने के लिए बेहतरीन कार्ड है। अगर वो मिले 15-16 हजार का नया, तो उसका मतलब है वो 15 से 20% जो है इससे कमजोर है डिपेंडिंग ऑन गेम्स। लेकिन अगर 15 से 16 हजार का मिलता है तो समझ में आता है। अब बात कर लो, ये तो नीचे की बात हो रही थी, पुराने वाले ग्राफिक कार्ड की बात हो रही थी, जरा इसके ऊपर जाएंगे तो क्या मिलेगा। जैसे इसके ऊपर आता 1660 Ti, बेस्ट है, वो भी बढ़िया है, वो 15 से 20% इससे ज्यादा ताकतवर है डिपेंडिंग ऑन गेम्स। फिर उसकी थोड़ी सी प्राइस भी ज्यादा है, और वो अगर आप बात करते हो ना 1660 Ti की, वो कार्ड है अगर आपको 1080p पे गेमिंग करनी है और हाई रिफ्रेश रेट गेमिंग करना चाहते हो, वो उसके लिए है। या फिर आप चाहते हो कि मुझे और भी ज्यादा फ्यूचर प्रूफिंग चाहिए 1080p में, जैसे फ्यूचर प्रूफ तो ये भी है, जैसे 2-3 साल के लिए आपका अल्ट्रा सेटिंग 1080p 60 fps का वादा हो गया गेम्स में अगर आप 1660 लेते हो। लेकिन आपको और गारंटी चाहिए कि मैं बिल्कुल भी, जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं 60 fps की इस कार्ड की, तो ये भी कुछ 50 से 60 का वादा लेके आता है। एग्जैक्टली आपको 60 fps सब गेम्स में ऊपर निकालेगा अल्ट्रा सेटिंग्स पे, आपको या तो सेटिंग्स कम करनी पड़ेगी। लेकिन ये बेस्ट कार्ड है, वो मैं रेफर करूंगा अगर आपको हाई रिफ्रेश रेट गेमिंग करनी है, वो उसके लिए है मेजॉरिटी ऑफ गेम्स में अभी, और थोड़ी और ज्यादा फ्यूचर प्रूफिंग चाहते हैं तो उसके लिए फिर उसके हिसाब से आपको उसकी प्राइस भी बढ़ानी पड़ती है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे 1080p 60 fps अल्ट्रा सेटिंग्स के लिए कौन सा कार्ड इस समय 2019 में बेस्ट रहेगा, तो मैं जो 1660 ही आपको बताऊंगा। जो ये मेरे पास ग्राफिक कार्ड है गैलेक्सी का 1660, इसको मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर क्या क्या आता है। जैसा कि आप देख रहे हो इसमें 2 फैंस आते हैं 90mm के, और जैसे कि इसका नाम भी बता रहा है, इसमें आपको 1 क्लिक OC फीचर मिलता है आपको, यानी कि एक क्लिक करोगे आपका कार्ड जो है ओवरक्लॉक हो जाएगा। इस कार्ड पे पीछे आपको बैक प्लेट मिलती है जो कि जरूरी भी है। जैसे किसी भी ग्राफिक कार्ड पे होगा आपको कूडा कोर्स मिलेंगे 1408। इसकी बूस्ट क्लॉक तो दे रखी है 1800 मेगाहर्ट्ज, लेकिन आप 1 क्लिक करके ओवरक्लॉक करोगे कार्ड को तो वो 1815 मेगाहर्ट्ज पे ओवरक्लॉक हो जाएगा। 6 GB की VRAM आती है इस पे, और आपको स्टैंडर्ड डिस्प्ले कनेक्टर्स मिल जाएंगे, जैसे एक डिस्प्ले पोर्ट मिल जाएगा, एक HDMI पोर्ट मिल जाएगा, एक डुअल लिंक DVI मिल जाएगा। इसमें आपको 6 पिन पावर कनेक्टर लगाना पड़ेगा, लेकिन जो पावर कंजम्पशन है पूरे सिस्टम की, अगर आप 450 वॉट की पावर सप्लाई लगाते हो तो वो बहुत है। यही तो है पावर एफिशिएंसी। इस कार्ड का अगर आपको प्राइस जानना हो तो मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कीजिएगा। और भी ज्यादा जानना हो तो मैं इसकी वेबसाइट का भी लिंक दे दूंगा, उसमें भी जाके आप और ज्यादा चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पे पहली बार आते हो सब्सक्राइब करें। मैं हूं IG, आप देखते हैं चैनल में, मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।